सीमा सुरक्षा बल द्वारा राजौरी जिले के केरी सेक्टर में नियंत्रण रेखा पर घुसपैठ का बड़ा प्रयास विफल किया गया है। इसमें एक आतंकी को मार गिराया गया, जबकि 3 आतंकी मौके से फरार होने में कामयाब हो गए। आतंकियों से भारी मात्रा में गोला बारूद और अन्य सामान बरामद हुआ है। सीमा सुरक्षा बल के कांस्टेबल की चतुराई से यह प्रयास विफल हुआ। सीमा सुरक्षा बल की सूचना है कि भागने वाले 3 आतंकियों में से 2 गंभीर हालत में गए हैं। उक्त सेक्टर में बीएसएफ की 163वीं बटालियन तैनात है। 20 और 21 की मध्य रात्रि रात करीब 12 बजे सीमा सुरक्षा बल के संतरी चंद्रप्पा ने फेंसिंग के पास कुछ संदिग्ध हलचल देखी। थोड़ी देर बाद देखा कि 4 आतंकी फेंसिंग की ओर बढ़ रहे थे। इसके बाद जवानों ने उन पर गोलीबारी शुरू की। इसमें एक आतंकी फेंसिंग में तारों के बीच फंस गया, जबकि 3 भागने में कामयाब रहे। सीमा सुरक्षा बल के आईजी राम अवतार का कहना है कि सेना के सर्वेलेंस में देखा गया है कि एक आतंकी को दूसरा साथी कंधे पर उठाकर ले जा रहा था, एक लंगड़ा कर चल रहा था। इससे साफ होता है कि 2 और आतंकियों को गोली लगी है। फॉर्म इनपुट नहीं था, लेकिन आपने देखा होगा कि इंक्लीमेंट वेदर था। कल जो है बारिश भी हो रही थी एंड एफडीएल पे भी बारिश हो रही थी और यहाँ पर भी बारिश हो रही थी। तो ये मौसम ऐसे हैं जिसमें कि ट्रूप्स एक्स्ट्रा अलर्ट रहते हैं, क्योंकि इस तरह के इंक्लीमेंट वेदर का और टेरेन का जो मिलिटेंट्स हैं वो फ़ायदा उठा सकते हैं। इसकी वजह से ट्रूप्स काफ़ी अलर्ट थे और अलर्टनेस की वजह से ही ये ऑपरेशन सक्सेसफुल हो सका।